Namaskar dosto, warm welcome. I am Dr. Sanjay Kalra, your friendly endocrinologist. And you are watching Dr. KK's Medtalks, Mondays with Dr. Sanjay Kalra. And aaj ka hamare non-stop show ka 461st episode hai, 461st episode. Let's have the headlines for today. The World Health Organization's Technical Advisory Group is going to consider emergency use listing of Covaxin, the Indian COVID-19 vaccine, on the 26th of October. Our External Affairs Minister, Dr. S. Jayashankar, and the Foreign Minister of Israel, Yair Lapid, have agreed on mutual recognition of vaccine certificates of India and Israel. According to the WHO, unfortunately, tuberculosis deaths are on the rise again globally due to COVID-19. Dr. N.K. Arora has said that COVID-19 vaccination for children may begin in November in India, and that is welcome news. And a new discovery about osteoporosis suggests that there is a new treatment target for this brittle bone disease and also for bone loss from rheumatoid arthritis. हमने अभी बात की osteoporosis की, तो देखते हैं आज का topic क्या है. What is the topic for today? हमारा आज का topic है osteoporosis. For osteoporosis discussion, we need an expert, and हमारे आज के expert अभी हमें join करेंगे. वो एक बहुत ही special और बहुत महान हस्ती हैं, और सर हमारे आ भी गए. Warm welcome, sir. Dr. Ambrish Mithal is a Padma Bhushan and BC Roy awardee. He is the chairman and head of the Endocrinology and Diabetes Department at Max Healthcare, which is a group of 16 hospitals. Dr. Mithal sir is a domain expert in governing body of the National Health Authority of India, and he is also president of the prestigious AIIMS at Gorakhpur. हाल फिलहाल ही में उन्होंने भारत का नाम बहुत रोशन किया, भारत का परचम लहराया, because he was presented the laureate award from the Endocrine Society of USA for international excellence. And sir के जो current research interests हैं, वो of course सारी endocrinology को, सारी hormonal disease को cover करते हैं sir, diabetes को cover करते हैं, but एक main इनका जो focus है, that is vitamin D and also bone disease. So sir, warm welcome. Lots of people logged into you. बहुत सारे लोग आपको greet कर रहे हैं, welcome कर रहे हैं. Sir, we have Dr. Nanlal Sharda. Sir is a senior physician from Ahmedabad. Sir, आपको best regards दे रहे हैं. और sir का एक googly है sir आपके लिए, a googly question. Yes, please. तो आजकल तो opening speech से होती है कई बार. Yes. और ये डॉक्टर शारदा सर का क्वेश्चन सबसे पहले आया, तो इसी से ही शुरू करते हैं. नॉर्मली वी बिगिन बाय टॉकिंग अबाउट द टॉपिक, ऑस्टियोपोरोसिस क्या है, क्या नहीं है, क्यों होता है, कैसे होता है. पर सर का सवाल ये है कि ऑस्टियोपोरोसिस जो एक बीमारी है जिसमें बोन्स वीक हो जाती हैं, ये लेडीज में होता है मीनोपॉज के बाद, जब उनके पीरियड्स बंद हो जाते हैं. मीनोपॉज के बाद एक हार्मोन होता है जो कम हो जाता है लेडीज में, वो है ईस्ट्रोजन. तो डॉक्टर शारदा का क्वेश्चन है, अगर हम ईस्ट्रोजन ट्रीटमेंट देते हैं टू लेडीज, महिलाओं को हम ईस्ट्रोजन देते हैं, तो उनकी बोन्स स्ट्रॉन्ग रहेंगी. और गुगली है, अगर हम मेल्स को ईस्ट्रोजन देते हैं फिर क्या होगा? आई थिंक इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, एंड दिस हैज बीन डिस्कस्ड मेनी टाइम्स. इसके बारे में बहुत बार डिस्कशन थियोरेटिकली होता है कि ऐसा कोई अगर एस्ट्रोजन हो जो सिर्फ बोन पे एक्ट करे और उसके और कोई एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट नहीं हो, तो वो मेल ऑस्टियोपोरोसिस में भी पोटेंशियली यूजफुल हो सकता है. लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा है नहीं कोई प्रोडक्ट जो कि सिर्फ बोन पर ही एक्ट करे एस्ट्रोजेनिक एक्टिविटी, क्योंकि अगर हम मेल को एस्ट्रोजन देंगे तो बाकी चीजें तो बहुत गड़बड़ हो जाएंगी, अगर हड्डी को फायदा हो भी. तो थियोरेटिकली इट इज नॉट रॉन्ग दैट इफ यू हैव अ वे ऑफ डिलीवरिंग एस्ट्रोजन लाइक इफेक्ट एट ओनली द बोन लेवल एंड कन्फाइंड टू द बोन लेवल, यू माइट बी बेनिफिटिंग मेल ऑस्टियोपोरोसिस आल्सो. पर वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाया साइंस से कभी. आज की तारीख में नहीं पॉसिबल, आगे का देखते हैं क्या होता है. मगर सर, डॉक्टर मित्तल सर, ये टुडे इज 18th ऑफ नवंबर एंड टुडे इज आल्सो वर्ल्ड मीनोपॉज डे. सो ऑफ कोर्स आवर टॉपिक फॉर टुडे इज ऑस्टियोपोरोसिस. पर मीनोपॉज क्या चीज होती है? इज इट नेचुरल? इज इट अ डिजीज? इसकी कोई दवाई भी होती है क्या? मीनोपॉज माने हमारे मेंस्ट्रुअल पीरियड्स, लेडीज मेंस्ट्रुअल पीरियड्स व्हेन दे स्टॉप,
that period is, that is called, that time is called the time of menopause. Pause in the menses. Menses may pause, money menopause. Okay. So pause kya wo cessation hi hota hai. Pause nahi hota hai. That is, pause often means temporary. But basically wo end of menstruation hota hai. Kyun menstruation end hota hai? Ye normal physiology hai. Jaise humare baal safed hote hai. Jaise kisi ke baal kam hote hai. Cataract hota hai. Prostate hota hai. Hota hai aging ke saath. So similarly, as we progress, humari ovaries, ladies ki ovaries thak jati hai. Wo banate banate follicle. To ek stage pe unke hormones kam hone lagte hain. और वो ओवरीज फॉलिकल प्रोडक्शन भी कम होता जाता है जिससे कि उनके पीरियड्स कम होते जाते हैं ये नॉर्मल बायोलॉजिकल थिंग है और किसी न किसी दिन रुक जाते हैं बेसिक प्रोसेस क्या है कि जो हमारे शरीर में मेन फीमेल हार्मोन होता है इन ह्यूमन बीइंग्स दैट इज एस्ट्रोजन वो एस्ट्रोजन का प्रोडक्शन जैसे कम होता है एस्ट्रोजन बनता है ओवरी से जैसे मैंने बोला ओवरी इज गेटिंग टायर्ड एंड इट्स एजिंग अ लिटिल बिट as a normal consequence of our life cycle. So, usme agar ovaries se production estrogen ka kam ho jayega, to sharir se wo estrogen ekdam level kam ho jayega. Usi se hamare periods band hote hain and that is called menopause. So, menopause maane menstruation ka cessation to hoga hi. Lekin saath mein kyunki estrogen kam hota hai, aur bhi bahut si cheeze hoti hain, jiske bare mein hum log baat karenge. Now we all understand why Dr. Ambrish Mithal sir is known as the Dronacharya of Indian endocrinology. Itna complex topic aur itne saral tarike se itni simple bhasha mein aapne hame samjha diya. And sir, greetings and thanks to you from Dr. Sadanand Shukla and Aruna Tyagi ji, Vivek Mudgal, hamare global citizen hamare sath logged in hai, and also Kedar Joshi ji. Kedar Joshi ji is a very senior listener and he has been with us for so many months now in this KK Medtalks journey. सर हमने बात की मीनोपॉज की आपने मीनोपॉज समझा दिया नाउ देयर इज दिस अदर टर्म एंड डॉक्टर रमेश पाल सिंह पवार ही इज अ सीनियर पेडियाट्रिशियन ही आस्क्स व्हाई डू वी टॉक अबाउट पोस्ट मीनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस इन दो चीजों को हम इकट्ठे क्यों लेते हैं पोस्ट मीनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस तो जैसे शरीर में एस्ट्रोजन कम होता है तो बहुत सारे चेंजेस हो जाते हैं बॉडी के अंदर तो एक तो मेंस्ट्रुएशन तो ऑब्वियस है वो डेफिनेशन ही है बट अगर एस्ट्रोजन कम होगा तो हमारे शरीर के बोन्स और मसल्स में भी उसका इम्पैक्ट होगा और भी बहुत चीजों में होता है अभी हम सिर्फ बोन की बात करते हैं एस्ट्रोजन वो एक ग्लू है वो एक गोंद है जो कैल्शियम को हड्डी से चिपका के रखता है अगर एस्ट्रोजन शरीर में कम हो जाए महिला के शरीर में जब एस्ट्रोजन कम होता है तो वो कैल्शियम ढीला एकदम लूज इट्स जस्ट लीचिंग आउट इन टू द ब्लड एंड देन इन टू द यूरिन So the thing that holds the calcium to the bone is estrogen in women. And the moment estrogen declines, that calcium starts leaking out of the bone. So yahi ek wajah. So kya hoga usse? Haddiyon se calcium kam hone se, is mineral kam hone se, wo porous ho jayengi. Usi ko osteoporosis bolte. Isiliye post-menopausal osteoporosis bahut hi important ek phrase hai. In fact, pehle, aur Sanjay is baat ki pushti karenge, ki pehle to osteoporosis linked sirf post-menopause se hi tha. वो तो बाकी अंडरस्टैंडिंग तो लास्ट 20 इयर्स की है उसके पहले तो इट यूज्ड टू बी कॉल्ड ओनली पोस्ट मेनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस राइट सर अनामिका जी कृष्णा कुमार ऑल थैंकिंग यू एंड वेरी सीनियर सर्जन फ्रॉम करनाल इन हरियाणा डॉक्टर आरएस चौधरी सर आपसे पूछ रहे हैं कि वी टॉक्ड ऑफ पोस्ट मेनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस विमेन में ईस्ट्रोजन सडनली कम हो जाता है ईस्ट्रोजन प्रोडक्शन स्टॉप्स एंड बिकॉज ऑफ दैट द बोन्स बिकम वीक व्हाट हैपेंस इन मेन Is there something that happens with aging in men or is osteoporosis limited only to women? Yeah, great question and very important question. Firstly, just to before I answer the men question, women mein suddenly nahi band hota estrogen. Dheere dheere hota hai over a period of few years. To dheere dheere decline hota hai. Ek din jaise hota hai na, joota pehnoge chota to ek hi din hoga. To waise hi, one day it crosses the line and the period stop. But the process is several years actually, not even months. So that just to put it in perspective. Second is men mein bhi ye aisa hota hai, utna clear cut nahi hota jaise ladies mein hota hai. Ladies mein to ek menstruation aapke paas ek point hai jis pe aap judge kar sakte hain use. Dusra ye hai ki decline men mein bahut hi slow hota hai aur bahut variable hai. Kuch log ka 40 saal pe bhi shuru ho jata hai, kuch ka 65 pe bhi nahi shuru hota. Aur the slope of the curve is not at all steep. It's quite flat.
बहुत धीरे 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 कम होता है. उसको कुछ लोग एंड्रोपॉज नाम देते हैं. एंड्रोपॉज माने मेनोपॉज, एंड्रोपॉज तो एंड्रोजेंस का अगर पॉज हो जाए, रुक जाए एंड्रोजन, तो एंड्रो. और दूसरा, मेन में कभी टोटली खत्म नहीं होता, धीरे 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 थोड़ा कम होता है और रहता है. तो मेन में भी ऑस्टियोपोरोसिस होता है. उसकी बहुत सारी वजहें होती है, बट जो कॉमन ऑस्टियोपोरोसिस मेन में है उसको तो सिर्फ एजिंग से रिलेटेड होता है, क्योंकि विमेन में मेनोपॉज और उसके बाद एजिंग, नॉर्मल एजिंग. मेन में सिर्फ एजिंग तो थोड़ा लेट आता है ऑस्टियोपोरोसिस. अगर विमेन में 60 पे आ रहा है तो मेन में 70 पे आता है. ऑलमोस्ट 10 इयर्स का डिफरेंस होता है मेन और विमेन में. बट इट कम्स इन मेन एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ एजिंग, बट ऑल्सो एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ अ स्लाइट डिक्लाइन इन टेस्टोस्टेरोन दैट हैपेंस इन मेन. So, अभी तक हमने सर से क्या सीखा, डॉक्टर मित्तल सर से, कि ऑस्टियोपोरोसिस होती है एक बीमारी. ऑस्टियोपोरोसिस इज अ डिजीज जिसमें हड्डियां भुर जाती हैं या कमजोर हो जाती हैं, इन विच द बोन्स बिकम वीक. यू सी इट इन विमेन, महिलाओं में देखा जाता है जिनके पीरियड्स खत्म हो चुके हों, बट यू कैन ऑल्सो सी इट इन मेन. आदमियों में भी देखा जाता है, पुरुषों में, क्योंकि एज के साथ और वैसे भी टेस्टोस्टेरोन की कमी के साथ बोन्स वीक हो जाती हैं. But sir, you spoke of aging, and now we have this Mr. Nitin Narula with us, a young, handsome gentleman. And he says, sir, what are the symptoms of osteoporosis? I have pain and weakness in my legs. Is this because, this pain and weakness, is it because of muscle disease or nerve disease? Or is it because of bone disease like osteoporosis? I have diabetes, but my glucose is in good control. I am 44 years old. So how do I approach this? मतलब मैं क्या करूँ अपनी leg pain के बारे में? बहुत बहुत अच्छा question है. और ये question वो है जो संजय और हम OPD में रोज answer करते हैं कि ये osteoporosis से मेरी हड्डी में दर्द. तो नितिन नाम है. आपका दर्द osteoporosis से होना बहुत unlikely है. दो तीन इसमें important points हैं. Osteoporosis 44 year old man में वैसे भी नहीं होना चाहिए. वो तो एक बात है, पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर सिर्फ ऑस्टियोपोरोसिस है और साथ में ऑस्टियोमलेशिया, और उसकी बात करेंगे, ऐसी कोई और कंडीशन नहीं है, सिर्फ ऑस्टियोपोरोसिस बिना फ्रैक्चर के दर्द नहीं प्रोड्यूस करता. तो उसमें दर्द उस तरह का नहीं होता, उसमें हड्डियां कमजोर होती हैं और एक स्टेज पे आके टूट सकती हैं, इतनी कमजोर हो जाती हैं. लेकिन जब हड्डियां कमजोर हो रही होती हैं तो हमें मालूम नहीं पड़ता, दर्द नहीं होता. ऑस्टियोपोरोसिस इज अ साइलेंट डिजीज. इट इज अ साइलेंट डिजीज टिल अ फ्रैक्चर अकर्स. इसमें एग्जांपल दूंगा जो आपको शायद इजी होगा समझने में. कोलेस्ट्रॉल की हम लोग बात करते हैं, तो हमारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ा तो मुझे चेस्ट पेन थोड़ी ना होता है. कोलेस्ट्रॉल तो तभी सिम्टम देगा जब उसकी वजह से आर्टरी हमारी ब्लॉक होने लग जाएंगी और खून का बहाव रुकने लग जाएगा. तो कोलेस्ट्रॉल किसी का कितना भी बढ़ा हो, अगर उसकी आर्टरी ब्लॉक नहीं है और खून का बहाव नहीं रुका है एक पर्टिकुलर लेवल तक, तो मालूम ही नहीं पड़ेगा. कोलेस्ट्रॉल मेरा 400 हो तो भी नहीं मालूम पड़ेगा. इसी तरह से ऑस्टियोपोरोसिस, अगर हड्डियां से कैल्शियम निकल रहा है तो मालूम नहीं पड़ता, जब तक कि वो इतना ना निकल जाए कि हड्डी टूटने लगे. तो आपको प्रॉबेबली आपका नर्व या मसल का होगा, आप B12, विटामिन डी, ये अपने फिजिशियन से बात करें, इन चीजों को रिसॉर्ट करें. I don't think osteoporosis कोई इतनी बड़ी component होगी आपके problem में. Another question linked with this, sir, and Nitin की और मदद करने की कोशिश करते हैं. कुछ एक दर्दें होती हैं, some pains are there, जो exercise करने पे या काम करने पे बढ़ती हैं, और कुछ एक दर्दें होती हैं जो आराम करने से बढ़ती हैं. And Dr. RS Chaudhary adds to this. He says, I am 75 years old now. अचानक चलते चलते मैं गिर गया दो बार, पहले ऐसा कभी नहीं हुआ. Can this be osteoporosis or is it muscle disease or nerve disease? So how can we help both Nitin and Dr. Chaudhary? So let's start the other way. I mean, let's start with Dr. Chaudhary first. And I think that is a very, very important question. There is a very strong link. But it is, to agar koi girta zyada hai, jo ki bahut common hai, 70 ke upar, 75 ke upar, to bahut hi common hai. Kyunki hamari muscles weak ho jati hain. हमारा न्यूरो मस्कुलर कोऑर्डिनेशन, नर्व्स एंड मसल्स की जो तालमेल होती है वो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है. तो हमारी जो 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 सिंक्रोनी है, जो बैलेंस है वॉक करने का, वो डिस्टर्ब होता है. बट दिस प्रॉब्लम इज नॉट इन द बोन, दिस प्रॉब्लम इज इन द मसल एंड नर्व. यू आर राइट, एब्सोल्युटली.
बट इससे अगर आप गिरने की टेंडेंसी आपकी होगी और उस एज पे आपकी बोन्स तो पहले ही थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, देन द रिस्क ऑफ गेटिंग अ फ्रैक्चर बिकॉज ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस विल बी वेरी हाई. मतलब क्या हुआ, मतलब गिरते हम ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से नहीं है, वो भी होता है, बहुत रेयर है कि गिर गए, बट टिपिकली हम गिरते अपनी नर्व और मसल बैलेंस की वजह से हैं. लेकिन अगर हमारी हड्डियां स्ट्रांग नहीं है, मजबूत नहीं है, तो उसी गिरने से, अगर स्ट्रांग बोन्स वाला है उसको कुछ नहीं होगा, और ऑस्टियोपोरोसिस वाला है उसकी हड्डी टूट सकती है. अगर हम चलते चलते गिरे और हमारी बोन्स टूट जाए तो ये ऑस्टियोपोरोसिस का डेफिनेशन होता है, फ्रेजिलिटी फ्रैक्चर या ऑस्टियोपोरोटिक फ्रैक्चर का डेफिनेशन. नितिन की हेल्प करें सर, नर्व वर्सेस मसल पेन. तो नर्व पेन क्लासिकली इंक्रीजेस एट नाइट. नर्व पेन, डायबिटिक न्यूरोपैथी का पेन, आपको डायबिटीज भी है, वो रात को, मतलब जब आपको लगा कि अब मैं दिन भर का काम करके अब मैं थक गया हूं, अब मैं आराम करूंगा, उसी समय वो तकलीफ देने लगता है. उसी समय वो झंझनाहट और दर्द और क्रैम्प्स रात को, ये सब फीचर्स डायबिटिक नर्व पेन के होते हैं. मसल पेन, जैसे मसल गेट्स टायर्ड, तो जब एग्जर्ट करोगे तो वो पेन बढ़ेगा. तो टिपिकली दिस इज व्हाट हैपेंस. जॉइंट पेन में दोनों चीज हो सकती है, अलग अलग तरह का होता है, लेकिन मसल पेन टिपिकली विल इंक्रीज ऑन स्ट्रेन. नर्व पेन, स्पेशली पेरिफेरल नर्व पेन, जो न्यूरोपैथिक पेन होता है, वो रेस्ट करते वक्त या रात को ज्यादा होता है. तो जो मैसेज सर दे रहे हैं हमें, व्यायाम से मसल पेन बढ़ेगी और आराम से नर्व पेन बढ़ेगी. आर्म्ड विद दिस वी कैन डिसाइड व्हाट काइंड ऑफ ट्रीटमेंट इज टू बी डन. सर, यू स्पोक अबाउट द फैक्ट दैट इफ यू फॉल फ्रीक्वेंटली द रिस्क ऑफ फ्रैक्चर्स इज मोर. व्हाट इज द रोल ऑफ अ वॉकिंग स्टिक? हम चल रहे हैं, आप ऐनक पहनते हैं सर, इज द स्पेक्टिकल अ डिसेबिलिटी और इज लैक ऑफ स्पेक्टिकल अ डिसेबिलिटी? लाठी लेके चलना, वॉकिंग स्टिक लेके चलना, इज दैट हेल्पफुल और डज इट हार्म? सो देखिए, ये सब एड्स, एज वी एज, ये सब नेचुरल एड्स हैं. इन एड्स से हमें नहीं भागना चाहिए. एड्स माने जो भी चीजें हमारी सहायता कर सकती हैं. आफ्टर ऑल चश्मे को तो सब एक्सेप्ट करते ही है ना. तो अगर चश्मा किसी को लगना है, विजन ठीक होना ज्यादा जरूरी है. फ्लोर की गहराई, डिस्टेंस कितना है, गड्ढा है कि नहीं, ये दिखना जरूरी है. ना कि हम बिना चश्मे के चले और उसमें गड़बड़ा जाएं और गिर जाएं, दैट इज वेरी डेंजरस. तो चश्मा तो हमारे एड के लिए है. अगर हमारे जैसे लोग हैं जो तीसरी क्लास से चश्मा लगा रहे हैं, पर अगर आपने जिंदगी भर नहीं लगाया तो हो सकता है आपको लगे मैं क्यों लगाऊं चश्मा. तो अगर आपको डॉक्टर ने बताया है या जरा भी आपको विजन प्रॉब्लम है, उसको टॉलरेट मत करिए, उसको उसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं करिए, और जो भी उसके लिए बेस्ट आई का हो सकता है करवाइए. वेरी इंपॉर्टेंट, न्यूरोमस्कुलर आईज, इवन हियरिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप रोड साइड पे वॉक करते हैं और अगर आपकी हियरिंग कुछ भी इम्पेयर्ड है, तो पीछे से कुछ आ रहा है मालूम नहीं पड़ेगा, साइकिल भी आ रही है तो नहीं मालूम पड़ेगा. तो हियरिंग भी एक, जैसे हम चश्मे को समझते हैं वैसे ही अब धीरे धीरे हियरिंग एड्स होते जा रहे हैं. वी हैव टू हैव ऑल दीज फैकल्टीज इंटैक्ट. जितना ये फैकल्टी इंटैक्ट रहेंगी उतना ही हम गिरेंगे कम, उतना ही हमारा चांस चोट लगने का, ऑस्टियोपोरोटिक फ्रैक्चर होने का कम हो जाएगा. So a very important message. Walking stick, of course, you should use. If you are unsteady, if there is any, and there is no need to feel ashamed about it. अगर हम unsteady हैं किसी वजह से, किसी को ऐसे ही weakness है, unsteadiness है, किसी को stroke हो गया छोटा मोटा, बाद में unsteadiness है, तो stick जरूर use करिए. जिससे भी आपके गिरने की risk कम हो, वो strategy अपनाएं. ना कि confidence is very important, but it's also, we have to be realistic. Anything that reduces the risk of falling is good for us. Of course, in a lighter vein, jo medical science hai, hamari jo evidence hai, wo sab kehti hai ki if you use a walking stick, the risk of falls goes down and the risk of fractures goes down. Fracture kam hote hain. But if you happen to live in Haryana, agar aap Haryana mein rehte hain, jaise Dr. Chaudhary rehte hain aur jaise main rehta hoon, to fir ulat bhi ho sakta hai. Lathi pakadne se fracture ka risk badh bhi sakta hai. Depends upon how you use the lathi. So, but Meena Kadav ji and Shivani Garg bhi aapko good evening kar rahi hai, sir. And Avad Kishore Rathaur ji logged in hamare sath. And we have a budding psychologist from Hyderabad. Gariga is logged in. And he says, sir, the way you are speaking, you should have been a psychologist. So, many years ago,
about 8-9 years ago, I was interviewed on Doordarshan, one of those 45-minute interviews about career growth and endocrinology and all. And I said, what endocrinologists do is actually almost like endocrine psychology. And my secretary tells me you should call yourself an endocrine psychiatrist, because when she's standing in the room by any chance, then she hears how I talk to patients. So it is very true that I take that as a compliment, that basically hum log ko achhe physician ko sirf medical knowledge se nahi kaam chalta hai. Jo bhi achha physician hai, Sanjay expert hai isme, jo bhi achha physician hai, to usko patient ki problem ke according, patient ki situation ke according, apni guidance ko tailor karna padta hai, messaging ko tailor karna padta hai. We have to understand the psychology. We treat the patient, not the disease. The same disease in two people is treated differently. You know, in terms of not the prescription is same, but samjhane ka tarika farak ho sakta hai. And we always try to do that, not always successfully, but we try. Sir, actually, ek to guarantee hai ki aap theek kaam karte hain, because Shivani Garg ji is taking treatment from you and she says that Dr. Mithal is the best doctor in the world. Thank you. Yes, Shivani, I remember her. Yes. Yes. Prakash Vadwani ji bhi logged in hai, and Ashu Dhingra is an educationist. So she is also taking tips from you how to educate people. Let's talk about this endocrine psychology part, and let me just take the opportunity. 21 tarikh ko jo hamara Dr. KK Agarwal Medtalk hoga, uska shirshak hai Communicating with Your Doctor. And hamari jo expert hai, wo professor hai Bangalore se, Dr. Chitra Selvan. To 21 tarikh ko, that is Thursday, वीरवार हम बात करेंगे कम्युनिकेटिंग विद योर डॉक्टर, हाउ टू कम्युनिकेट. कम्युनिकेशन इज अ टू वे ट्रैफिक, इट्स अ टू वे रोड. सर, हमने बात की ऑस्टियोपोरोसिस की, ये भी बात की कि विमेन में होता है ज्यादा, मेन में कम होता है, बट ड्यूरिंग कोविड टाइम्स व्हाट हैज हैपेंड टू ऑस्टियोपोरोसिस? कोविड की वजह से, कोविड की दवाई की वजह से, रहन सहन से, व्हाट हैज हैपेंड टू आवर बोन हेल्थ? आई थिंक संजय, बेसिकली COVID has impacted everything adversely. I can hardly see any disease that has not been adversely impacted by COVID. And osteoporosis is no exception. So osteoporosis care mein multiple cheeze hui. Dekhiye, main ek ek karke batata hu aapko. Sabse pehle to sabka sedentary lifestyle ho gaya, kursi baithe din bhar, hum hi log din bhar kursi, hospital rounds rounds sab khatam ho gaya, is din bhar video consultation. So people's physical activity went down. तो फिजिकल एक्टिविटी स्पेशली अगर आप बैठ के कर रहे हैं या लेट के दिन भर टाइम स्पेंड कर रहे हैं, बैठ के टाइम स्पेंड, वो हमारे स्केलेटन के लिए बहुत खराब होती है. स्केलेटन को चाहिए, हड्डियों को चाहिए कि उनके थ्रू फोर्सेस जाए, उनके थ्रू वजन जाए, वेट जाए, उस पर प्रेशर हो. इसके माने चलना, वेयर द फोर्सेज ऑफ ग्रेविटी गो थ्रू द बोन्स, दैट इज वॉट वी रिक्वायर. सो दैट बिकेम लेस. So whenever anyone is sitting for prolonged periods, you are losing bone. ये पक्का है. और अगर आप चलेंगे तो you will preserve bone. So पहली बात तो ये हुई कि we lost out because of that. And many people, some were very smart and exercised at home very well, cycled at home, exercised at home, did impact. जो भी किया उन्होंने, उन्होंने अच्छा फायदा उठाया lockdown का. लेकिन काफी लोग का नुकसान हुआ. Number एक. Second is the fact that अगर COVID हुआ आपको, तो उसमें दवाई स्टेरॉइड का काफी यूज होता है. इट कैन बी लाइफ सेविंग ऑल्सो. तो स्टेरॉइड्स तो वैसे लाइफ सेविंग है, एस्थमेटिक्स के लिए, आर्थराइटिस, बहुत चीजों में, लेकिन बोन्स के लिए, ऑस्टियोपोरोसिस के लिए जहर है. क्योंकि स्टेरॉइड्स तो हड्डी का, क्योंकि हड्डी के अंदर एक डायनामिक प्रोसेस होता है, कुछ हड्डी बनती रहती है, कुछ हड्डी निकलती रहती है, कैल्शियम जाता है, निकलता है. इट्स नॉट स्टैटिक, इट्स नॉट डेड. A bone is a living tissue. Calcium goes in, calcium comes out. वो balance maintain होता है. तो जो जो calcium जाने से जो हड्डियाँ बनती हैं, हमारी growth होती है bones की, repair होता है, वो steroids एकदम उस पर break लगा देते हैं. तो steroids लोगों ने use किया, short term से नहीं फर्क पड़ता. लेकिन कुछ लोग जो COVID में बहुत लंबा लंबा use किया जिन्होंने, उनके लिए ये problem है. Second point. Third point is जिनको osteoporosis है, उनका treatment interrupt हो गया. वो बोन डेंसिटी नहीं अपना चेक करा पाए, अपना इंजेक्शन लगने थे टाइम से, वो सप्लाई गड़बड़ हो गई है, अस्पताल नहीं जा पाए. तो कई तरीके से ऑस्टियोपोरोसिस में इंपैक्ट हुआ है.
So this is something important. In the past 1 or 2 years, actually, bone health has gone down. अगर हम collectively देखें भारत को, हमारी average जो bone health है, हड्डियों की ताकत है, वो actually कम हुई है. Sir, is this irreversible now, or we can actually reverse it? Can we bring our bone health back to normal as an individual, एक व्यक्तिगत point of view से, and as a community, as a country, पूरे देश के point of view से? स्केलेटन में अपने आप को हील करने की कैपेसिटी बहुत रिमार्केबल होती है. रिकवरी कैपेसिटी इज वेरी गुड, स्पेशली इन यंगर पीपल. तो जो भी हमारा बोन लॉस हुआ है, अगर हम आज से ही तय कर लें, एक पॉइंट में भूल गया, विटामिन डी वाला नहीं कहा मैंने, क्योंकि विटामिन डी जो है, अगर आप अंदर रहेंगे, धूप में नहीं जाएंगे, तो वो भी कम हो जाएगा, वो भी हड्डियों के लिए खराब. तो इसलिए अगर आप सब चीजें ठीक से करें, एडिक्वेट कैल्शियम, विटामिन डी, एडिक्वेट प्रोटीन इन द डाइट, रिज्यूम योर रेगुलर एक्सरसाइजेस, एंड मेक श्योर अगर आपको दवाई बताई गई है तो उसका सिस्टम रिदम फिर से एस्टैब्लिश कर लें, तो आपका स्केलेटन रिकवर कर जाएगा. वी कैन पुल बैक आवर बोन हेल्थ टू वेयर इट वाज और इवन बेटर. सो दैट इज रियली इंपॉर्टेंट न्यूज एक्चुअली. मान लो हम लेजी रहे पिछला साल भर, दो साल भर, मान लो हम घर में बंद रहे, नजर बंद रहे, मान लो हमने एक्सरसाइज नहीं की, तो भी वी डोंट नीड टू लूज होप, वी कैन एक्चुअली चेंज. हम एक्चुअली अपना फ्यूचर, अपना प्रेजेंट बदल सकते हैं हेल्थ का. सर, सविता बुटानी मैडम इज सेइंग गुड इवनिंग टू यू, एंड रत्नेश जैन जी आपको प्रणाम और चरण स्पर्श कर रहे हैं सर. एंड आशु हैज अ क्वेश्चन, शी सेज, आपने बात की अभी कैल्शियम विटामिन डी की, इफ समबडी हैज किडनी स्टोन्स देन डॉक्टर्स यूजुअली सजेस्ट नॉट टू टेक कैल्शियम, इज दिस करेक्ट और रॉन्ग? इफ आई हैव किडनी स्टोन्स, कैन आई टेक कैल्शियम विटामिन डी? सो एवरीवन शुड नॉट बी टेकिंग कैल्शियम इन जनरल. Okay, so it's not that everyone in the population should take in calcium. So either people who should take calcium, let's say we are talking of someone with osteoporosis, किसी को है osteoporosis और calcium देना है क्योंकि prescribe होता ही है उसमें, और kidney stone है, तो ये थोड़ा सा एक delicate issue है. आपका point सही है एकदम. फिर भी अगर हम normally 1 gram देते हैं तो इसमें हम 500 milligram दे देंगे, पर कुछ तो calcium देना चाहिए. अगर इसको बहुत scientifically approach करना है तो यूरिनरी कैल्शियम चेक करना चाहिए. अगर किसी का यूरिनरी कैल्शियम हाई आ रहा है और उसकी वजह से किडनी स्टोन बन रहे हैं, तब ऐसे व्यक्ति को कैल्शियम नहीं दिया जाएगा. बाकी अधिकतर जो किडनी स्टोन बनते हैं उसमें यूरिन कैल्शियम हाई नहीं होता है. अगर हाई नहीं है तो 500 मिलीग्राम यानी एक गोली कैल्शियम कार्बोनेट की आप आराम से ले सकते हैं, कोई ऐसा रिस्क नहीं बढ़ता है, अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस है. अगर आप सिर्फ प्रिवेंशन के लिए ले रहे हैं तो आप मिल्क इंटेक बढ़ाएं, मिल्क प्रोडक्ट इंटेक बढ़ाएं, इसके बजाय कि आप कैल्शियम टैबलेट्स लें, वो वैसे भी बेटर ही है. सो व्हाट डॉक्टर मित्तल इज सेइंग इज दैट यू कैन ऑलवेज, इफ यू आर वरीड आशु, यू कैन गेट अ यूरिन कैल्शियम डन. अब ये थोड़ा सा महंगा टेस्ट है, बट द सिंपलेस्ट टेस्ट वुड बी अ यूरिन माइक्रोस्कोपी. अगर आप उस आप यूरिन माइक्रोस्कोपी करवाते हैं, उसमें आपको कैल्शियम क्रिस्टल्स दिखाई देते हैं, दैट मीन्स सर्टनली द कैल्शियम इज टू मच and we should not take calcium tablets. But यदि calcium crystals नहीं है urine में and ये 30 या 50 रुपए का test है सिर्फ, then you can safely take calcium and you don't need to worry. Sir, we have another question. This is from Madhu Sharma ji, and she says, 10-year-old boy, obese, hypothyroid, and vitamin D is 20. Should we give vitamin D and calcium? And if so, how much? So, a 10-year-old boy, and I presume it is 20 nanograms, right? Vitamin 20 nanograms. Yeah, so if the vitamin D is 20, the child is okay, actually. You don't have to worry about the vitamin D part. That means he's either going in the sun regularly or he's taking some vitamin D. So, if at all it is 20 and winter is coming in, maybe you can give a maintenance to keep it high, because in winter it tends to drop. बट 20 के ऊपर हमें कुछ करने की जरूरत नहीं होती. और बच्चों में तो कुछ लोग बोलते हैं 15 तक भी ठीक है, तो कोई ऐसे स्ट्रेस वाली बात नहीं है. 20 कोई गलत वैल्यू, खराब वैल्यू नहीं है विटामिन डी. सो आई थिंक मेबी आउटडोर एक्सरसाइजेस, दैट इज व्हाट वी शुड एनकरेज इन द बॉय. मेन थिंग इज आउटडोर. मैं कनाडा में था तो वहां पे कैंपेन थी, बच्चों को सब वो वहां तो सिस्टमैटिकली थी, बुक मार्क, पेंसिल्स, हर चीज पे गाय की फोटो बनी थी और सूरज की फोटो बनी थी, और उसमें लिखा था स्कूल में, आई ड्रिंक मिल्क एंड आई प्ले इन द सन. और हम गाय की भी पूजा करते हैं और सूरज की भी पूजा करते हैं, सूर्य नमस्कार, एंड स्टिल वी आर डेफिशिएंट इन विटामिन डी.
this is something, sir, that we should be unproud of. Yes, as an Indian citizen. I agree. And you see the challenge in that, Sanjay, there are two challenges. Number one, although India is a world leader in milk production, and this is one of the major areas for us to be proud of, jis tarike se hamara milk production bada hai, pichle 20 saal mein bhi bahut exponentially bada hai. To, lekin abhi bhi hamara distribution proper nahi hai. Kuch log ko to bahut doodh mil raha hai, usko doodh ki tamam mithaiyan bhi mil rahi hai, aur kuch bachcho ko doodh nahi mil raha hai proper. To ek thoda issue ye rehta hai India mein, jaise production badhta jayega, wo overcome ho jayega. But wo hai, abhi bhi hamare kuch segments of population ko doodh us tarah se नहीं मिलता जिस तरह मिलना चाहिए. भारतवर्ष में दूध दही की नदियां बहती थी लोग कहते हैं, लेकिन वो होना चाहिए. मिल्क प्रोडक्शन सरकार ने अभी तरह से बहुत बढ़ाया है. नाउ वी हैव टू इंश्योर एट द लोकल लेवल, सोशल लेवल एटसेट्रा, दैट ऑल चिल्ड्रन गेट मिल्क. इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सेकेंड थिंग दैट हैज हैपेंड इज कि हम लोग अंदर रहने लग गए, धूप में जाते नहीं, तो एनकरेज तो हमें करना ही है. अच्छा, दूसरी एक गलत फहमी लोगों को रहती है कि सुबह सुबह सूर्य नमस्कार करते हैं छत पे जाके अपने घर के या लॉन में जाके, तो हमारा विटामिन डी तो हो गया. तो एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि जो विटामिन डी बनता है हमारे स्किन में, सूरज की रोशनी जब पड़ती है स्किन के ऊपर, और ये आप जानते हैं विटामिन डी जो है हमारी हड्डियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो बेस्ट बनता है 11 से 3 के बीच में. अब उस समय ना तो संजय जा सकते बाहर, ना मैं जा सकता बाहर, हम तो मरीज ही देखते रहेंगे उस टाइम. So the problem is that that is the period when there is maximum vitamin D production. So children in school, if they play out during their recess, to usme unko vitamin D mil jata hai. Last point, isme jo important hai, jo unfortunate cities mein itna pollution ho gaya hai ki bacche jo bahar khelte bhi hain, hum log ki studies nahi shuru kiye, unka vitamin D utna nahi padta hai itna padna chahiye, kyunki itna pollution aasman mein hai ki jo UV rays aate hain suraj ki kirne, उसको स्कैटर कर देता है, तो हमारे स्किन पे पहुंच ही नहीं पाते जैसे हम चाहते. तो ये रीजंस हैं व्हाई इट इज हैपनिंग इन इंडिया. अगेन गुड लर्निंग फॉर अस सर. एंड डॉक्टर सुभाष ग्रोवर, थैंक्स यू फॉर चूजिंग दिस टॉपिक व्हिच इज इंपॉर्टेंट फॉर द जनरल पब्लिक. एंड अजय परिहार जी भी एंड वीरेंद्र कुमार जी भी आपको ग्रीट कर रहे हैं. बट द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर, धूप में जाएं, बट 11 AM टू 3 PM इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम. एंड स्किन पे लगे, मान लो आपने फुल स्लीव शर्ट पहनी है और गॉगल्स लगाए हैं और सनस्क्रीन लोशन लगाई है, तो देन मे बी द सन रेज विल नॉट रीच योर स्किन, तो विटामिन डी बन ही नहीं पाएगा. सर, 20th of October इज वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे, इसका क्या थीम है? वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे ये कुछ साल से अब पॉपुलर हो गया है. ये जैसे हर चीज के लिए जब हम वर्ल्ड को डे करते हैं तो लोगों को याद दिलाते हैं कि ऑस्टियोपोरोसिस कितना इम्पॉर्टेंट बीमारी है, तो इसी तरह से वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे इस साल भी हमको ये याद दिला रहा है कि ऑस्टियोपोरोसिस इम्पॉर्टेंट है. हमें प्राइमरी प्रिवेंशन करना चाहिए, यानी कि किसी भी बीमारी को रोकने के लिए हम लोग बोलते हैं अपस्ट्रीम स्ट्रैटेजी, डाउनस्ट्रीम स्ट्रैटेजी. मतलब क्या, एकदम शुरुआत से उसको रोको. शुरुआत से रोको माने मदर्स, जो प्रेग्नेंट लेडीज हैं उनका न्यूट्रिशन अच्छा हो. अगर माँ कैल्शियम नहीं लेगी तो बच्चे को कैल्शियम विटामिन डी नहीं मिलेगा. अगर बच्चे हैं उनको सही अमाउंट ऑफ विटामिन डी कैल्शियम मिले थ्रू आउट ग्रोथ, एडोलेसेंस मतलब बच्चे, न्यूबॉर्न नवजात शिशु, छोटे बच्चे, थोड़े बड़े बच्चे, टीनेजर, सबके लिए कैल्शियम विटामिन डी ठीक रहे. अगर ये थ्रू आउट ठीक रहेगा तो हमारा बोन बैंक, जिसको हम बोलते हैं ना, वी अक्यूमुलेट कैल्शियम इन आर बोन टिल ओनली द एज ऑफ 30. So I think this is an important concept to understand that जैसे हम लोग 60 years तक काम करते हैं या 65 years तक, कुछ लोग 80 तक भी करते हैं, normal average person 60. So we get a salary or whatever earning and हम उसमें से save करते हैं कि हम 65 के बाद जब हम नहीं earn करेंगे तो उसमें से मेरा कुछ pension आए और कुछ मेरा interest आता रहे, return आता रहे, जिससे मेरी life ठीक चलती रहे. So you build a bank balance for your security in old age. In osteoporosis, you have to build your bone balance. Unfortunately, हड्डियां जो टाइम देती हैं हमको 30-35 तक ही देती हैं. यहाँ तो 60-65 तक है. तो जो फॉर्मेटिव ईयर्स ऑफ बोन होते हैं फ्रॉम से 10 साल से 18 साल की एज तक, उसमें कैल्शियम, विटामिन डी, प्रोटीन, फिजिकल एक्सरसाइज, ये चार चीजें अगर रहेंगी तो हमारा जो
बोन बैलेंस है बहुत बेटर रहेगा, और फिर हम थोड़ा बहुत लूज भी करेंगे बुढ़ापे में तो हमारी हड्डियां टूटेंगी नहीं आसानी से. तो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज दैट आई एम टॉकिंग ऑफ व्हाई वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस. जनरल मैसेजिंग, जनरल मैसेजिंग. सेकेंड इज ऑफ कोर्स ये कि भाई अगर आपको है, आप एक पर्टिकुलर एज ग्रुप में है, मेनोपॉजल वुमेन है, 60 के ऊपर मैन है, तो आपको अपना चेकअप कराना चाहिए हड्डियों के लिए. बोन डेंसिटी एक टेस्ट होता है जिसमें कि बोन मिनरल सबके लिए उपलब्ध हर समय नहीं होता क्योंकि बहुत सस्ता नहीं है, लेकिन अब सरकारी संस्थाओं में भी अधिकतर लग गया है. तो बोन डेंसिटी टेस्ट बहुत सिंपल टेस्ट है, उससे पता लग जाता है हड्डियों की ताकत कैसी है, और उससे ये डिसाइड हो जाता है कि हमें आगे क्या. लेकिन 50 से कम एज वाले को बोन डेंसिटी की मशीन की तरफ नहीं देखना चाहिए अनलेस कि उनके डॉक्टर ने स्पेसिफिकली बोला हो. तो हम जल्दी जल्दी सबकी बोन डेंसिटी कर लेते हैं 25 साल पे, 30 साल पे, उसका उसका कोई मतलब नहीं है. ऐसे समझ लो हर 25 साल के व्यक्ति की एंजियोग्राफी कर दो, उससे क्या इंटरप्रिटेशन निकलेगा, कुछ निकलेगा ना. तो एक पर्टिकुलर एज के बाद और रिस्क के बाद बोन डेंसिटी टेस्ट करना चाहिए, और अगर कोई निकलता है तो ट्रीटमेंट करना चाहिए. आपने बात की बोन डेंसिटी की. सर मैं रहता हूँ एक छोटे कस्बे में, छोटे गाँव में, इंडिया में बोन डेंसिटी है ही नहीं मेरे शहर में या मेरे कस्बे में. ऐसा कोई ऑनलाइन टूल है फ्री ऑफ कॉस्ट, मेरे पास पैसे भी नहीं है खर्चने के लिए, जहां पे मैं जाके अपना रिस्क ऑफ फ्रैक्चर चेक कर सकता हूं? सो बोन डेंसिटी बहुत जगह दुनिया में उपलब्ध नहीं है, और हमने भी जो हम लोगों ने, संजय ने, सबने मिल के जो गाइडलाइंस इंडिया के लिए रेकमेंड किए, गाइडलाइंस नहीं गाइडेंस, रिकमेंडेशंस जो है हमारे, नॉट दे कांट बी गाइडलाइंस, वो सजेशन जो हम लोग के हैं वो ये है कि इंडिया में बोन डेंसिटी पॉपुलेशन स्क्रीनिंग के लिए कभी यूज नहीं हो सकती. वो मतलब कम से कम हमारे जीवन काल में तो नहीं हो पाएगी, उतना कहाँ हो पाएगा सबके लिए बोन डेंसिटी. तो हमें क्लिनिकल चीजें देखनी चाहिए, उसके लिए क्लिनिकल रिस्क स्कोरिंग होती है, उसको बिना बोन डेंसिटी के भी कर सकते हैं, उसको फ्रैक्स स्कोर बोलते हैं. और वो टूल जो है वो ऐप है, आप डाउनलोड करिए FRAX, अभी देखिए सर्च मिल जाएगा, फ्री है, और उससे कुछ हद तक आप फ्रैक्चर रिस्क कैलकुलेट कर सकते हैं. उसमें इंडिया का झंडा ढूंढिए, इंडिया डालिए, इंडिया का झंडा आ जाएगा, और आप तुरंत जो है इंडियंस के हिसाब से फ्रैक्चर रिस्क कैलकुलेट कर सकते हैं. वो आपको बता देगा कि आपको आगे डॉक्टर के पास, एंडोक्रिनोलॉजिस्ट के पास या बोन स्पेशलिस्ट के पास जाने की जरूरत है या नहीं है. सर हमारे हरियाणा में कहावत है, बड़े के कहे का और आंवले के खाए का बाद में फायदा पता चलता है. बट टुडे व्हाट आई लर्नड इज डॉक्टर मित्तल के कहे का और कैल्शियम के खाए का बाद में पता चलता है. सो इफ यू लिसन नाउ एंड अगर आप अमल भी करें जो सर हमें बता रहे हैं उस पर अमल करें, अपने पे भी, अपने बच्चों में, अपने पोतों में, पोतियों में, अभी से ही आप एक्शन लेना शुरू करें. इंक्रीज कैल्शियम इनटेक, इंक्रीज आउटडोर एक्टिविटी, तो एक्चुअली बाद में पता चलेगा कि उनके फ्रैक्चर्स कम हो रहे हैं. सर जैसे आप जानते हैं, सॉरी इसको बोलते हैं ना, ऑस्टियोपोरोसिस इज अ पीडियाट्रिक डिजीज विद जेरियाट्रिक मैनिफेस्टेशंस. मतलब ये इस बीमारी की का बीज जो है वो एकदम पैदाइश पे या उसके भी पहले बोया जाता है, और इसका फल आपको मिलता है बहुत लेट लाइफ में. तो अगर आप उसको शुरू में सही रखेंगे तो आपको ओल्ड एज में बहुत बहुत प्रोटेक्शन मिल सकता है. तो आपने जीरी उगानी है, गेहूं उगाना है, तो धूप चाहिए, पानी चाहिए और खाद चाहिए. यू नीड सनलाइट, वाटर एंड फर्टिलाइजर, एंड दैट इज एक्चुअली व्हाट वी आर एडवाइजिंग एवरीबॉडी टू टेक. Good exercise, outdoor exercise, and also good food, good nutrition, protein as well as calcium and vitamin D. Sir, two comments. आपने बात की pediatric age with pediatric disease with geriatric manifestation. So we have Garega. Garega is not pediatric, but he's a young handsome boy, still unmarried. Whole of Hyderabad देखता है Garega वो naughty eyes से. And Kedar Joshi ji हैं sir is senior. Now both have similar complaints. Garega कहते हैं कि मैं चित्रकार हूँ. बचपन से मुझे neck pain होता है. कभी ज्यादा वर्क करूं तो ज्यादा होता है, नेक पेन, शोल्डर पेन, रिस्ट पेन. व्हाट डू आई डू बिकॉज आई स्टिल वांट टू ड्रॉ लॉट्स ऑफ पेंटिंग्स. एंड केदार जोशी सर कह रहे हैं मैं 65 प्लस हूं, मेरे घुटनों में कभी दर्द होती है, कभी बाएं में, कभी दाएं में, अपने आप ठीक भी हो जाती है. एंड मैं जब पद्मासन करता हूं और ब्रजासन करता हूं, डज दैट हैव एन इम्पैक्ट ऑन माय नी पेन? व्हाट शुड बोथ ऑफ देम डू? डिफरेंट एज ग्रुप्स बट सिमिलर कंप्लेंट्स. या आई थिंक वेरी इंपॉर्टेंट. So for the first gentleman, very likely it is predominantly muscular, very likely postural and muscular. आप अगर चित्रकार हैं तो आपको चित्रकार
अगर रहना है और जरूर रहेंगे और बहुत अच्छा करेंगे तो आपको अपने शरीर पे ध्यान देना पड़ेगा। जितने बड़े बड़े पेंटर्स दुनिया में हुए हैं, चाहे वो माइकल एंजेलो हो, चाहे कोई वर्ल्ड के बिगेस्ट पेंटर, वो सब फिजिकल फिटनेस पे बहुत ध्यान देते हैं, क्योंकि उसमें हाथ से काम करना, ऑकवर्ड पॉस्चर से काम करना, ये है ही चित्रकारिता का रिक्वायरमेंट है। तो इसलिए आपको योग, आपके लिए तो योग से बढ़िया कोई चीज नहीं हो सकती। एक बार डॉक्टर को दिखा लें कि किसी तरह की आर्थराइटिस तो नहीं है आपको, एक बार वो रूल आउट हो जाए तो आपको सही फिजिकल एक्सरसाइज, फिजियोथेरेपी नहीं बट यू नो ऑल काइंड्स ऑफ फिजिकल मेजर्स दैट विल रिलीव योर नेक पेन, द स्पैज्म, एंड नथिंग इज बेटर देन योग, योगा एज वी कॉल इट नाउडेज, योग वैसे योग फॉर दिस, नथिंग इज बेटर देन योग फॉर दिस। तो आपको बिल्कुल अपनी मसल्स को सपल रखना चाहिए और पॉस्चर करेक्शन, बिगेस्ट बैटल इज विद पॉस्चर, गलत पॉस्चर मॉडर्न लाइफ में हम लोग का हो गया है, हम लोग का ही गलत हो जाता है अगर ध्यान में रखें तो वो स्लाउच करते हैं हम लोग, ऐसे स्लाइड कर जाते हैं, सीधे नहीं बैठते, ये सब चीजों से बहुत फर्क पड़ता है, क्यूमुलेटिव इफेक्ट पड़ता है दर्द पे। तो पॉस्चर, सम काइंड ऑफ फिजिकल एक्सरसाइज, योग विल बी द आंसर फॉर यू आफ्टर कंफर्मिंग कि कोई आर्थराइटिस तो नहीं है। दैट इज नंबर वन। फॉर द सेकेंड जेंटलमैन, 65 ईयर ओल्ड, ये सब मुझे लगता है आपको शायद नी ऑस्टियोआर्थराइटिस होगी। तो नी, क्योंकि 65 पे नी पेन 90% लोगों को थोड़ा बहुत तो होता ही है। तो नी ऑस्टियोआर्थराइटिस मतलब जो नी, जो हमारा घुटना है उसकी जो हड्डियां ऊपर नीचे जुड़ती है ना, जहाँ वहां पे थोड़ा फ्रिक्शन होने लग गया, उतना स्मूथ नहीं है, ग्रीस उतनी बढ़िया नहीं है कि ऐसे ऐसे चल रहे हैं बढ़िया, वो ऐसे ऐसे चल रहे हैं, तो जब वो चल रहे प्रेशर पड़ रहा है तो हमें दर्द हो रहा है। तो इज दैट इज, तो उसमें आपको योग में भी केयरफुल रहना पड़ेगा, आपको डेफिनेटली बात करनी चाहिए अपने डॉक्टर, क्योंकि कुछ आसन योग के ऐसे होते हैं, इवन सूर्य नमस्कार अगर जब आगे पैर आप लाते हैं और एकदम से उठते हैं तो बहुत सारों में नी पे बहुत स्ट्रेन पड़ता है। तो ये आपको वज्रासन में डेफिनेटली नीज को बहुत ज्यादा बेंड करते, तो जब मैं जितना कंफर्टेबली वज्रासन 10 साल पहले करता था अब सेम नहीं है, हल्का सा फर्क है, आई हैव टू बी लिटिल केयरफुल माइंडफुल इफ आई हैव टू डू इट। तो ये सेम थिंग, बिकॉज आई एम योर एज ग्रुप, so same thing, you have to be real careful about your knees, so you have to talk to the doctor which exercises are allowed. Sometimes jo hamare instructors hote hain, chahe wo yoga ke ho chahe kya, unko nahi pata hota, to aapko ek bar doctor se ya trained physiotherapist se milke ye samajhna chahiye ghutne ke liye kaun si exercise nahi karni, wo wali avoid kar dijiye. Bas kedar ji, cycling try kare, stationary cycling. Yeah, and when you go to your physiotherapist, yeah, your doctor, I mean, it is not necessary that only a 65-year-old doctor can treat a 65-year-old patient. Aisa nahi hai. But the doctor should be sensitized. He should understand. Dekho na, koi young, enthusiastic ladka hai, physiotherapist hai, yoga specialist hai, he is 25 years old, ya ladki 25 years old hai. Unko lagta hai ki sare log exercise kar dein, hamari tarah kar dein. Par 25, 45, 65 mein farak to hai bones ka aur joints ka. To thoda sa ek consult kar lein, like Dr. Mithal is saying. Sir, we have questions. If you can take them all together. Nooraga ji, we'll have to, sorry, I mean, thoda sa time pe aap dhyan. Oh, yes. Mera ek aur comment hai. Haan, haan. सिंगल लाइन आंसर्स अगर आप दे दें। जगजीत सिंह जी पूछ रहे हैं, ऑस्टियोमलेशिया वर्सेस ऑस्टियोपोरोसिस, ये क्या फर्क है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियो दोनों में है, ऑस्टियो माने बोन, मलेशिया मींस सॉफ्ट बोन, एंड टिपिकली ये विटामिन डी की कमी से होता है, हड्डियां इसमें मुड़ती हैं, टूटती नहीं है, टूट भी सकती है लेकिन बहुत बाद में, तो मुड़ना, सॉफ्ट बोन्स दैट बेंड बिकॉज ऑफ, just remember one reason, vitamin D deficiency, right? Hota calcium, calcium se bhi, but vitamin D deficiency causing soft bones that bend. Osteoporosis means jab bone se mineral nikal jata hai to bones ki actual overall strength kam ho jati hai aur wo toot jati, they don't bend, they break. So one that bends is osteomalacia, one that breaks is osteoporosis. Aapke aur patients bhi aapko thank you kar rahe hain sir. मुजफ्फर अहमद साहब एंड डॉक्टर मेजर प्राची गर्ग, थैंकिंग यू फॉर टेकिंग केयर ऑफ देम। मृदुला जोशी जी पूछ रही हैं, वर्टिबल कंप्रेस फ्रैक्चर, इसके लिए मैडम जो भी फिजियोथेरेपी एडवाइस मांग रही हैं, मे बी यू गो टू द डॉक्टर एंड स्पेसिफिक एक्सरसाइज देंगे, कुछ हम जनरल बता दें और गड़बड़ हो जाए, बट यू मस्ट शो एन एंडोक्रिनोलॉजिस्ट
एक फ्रैक्चर तो हो गया एक बार, एक मेडिकल ट्रीटमेंट वो आप करिए एक बार, लेकिन लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। एक फ्रैक्चर हो गया बट हम दूसरे को बचा सकते हैं मैडम, तो जो भी आपके नजदीक एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं उनको कंसल्ट करें। सर जब मृदुला जी जाएंगी एंडोक्रिनोलॉजिस्ट के पास, व्हाट काइंड ऑफ ट्रीटमेंट्स कैन बी ऑफर्ड जस्ट सो दैट शी हैज अ फेयर आइडिया व्हाट इज द वाइड वैरायटी दैट वी हैव। तो ये अच्छा सवाल है, ऑस्टियोपोरोसिस पे सेशन एंड ट्रीटमेंट की बात हुई नहीं, प्रिवेंशन की ही बात हुई। बहुत अच्छा है उन्होंने एंड में पूछा है, अनफॉर्चुनेटली इनको वर्टिब्रल फ्रैक्चर है, इसके माने वर्टिब्रल फ्रैक्चर अगर है तो ऑस्टियोपोरोसिस है, नंबर वन, कोई और प्रूफ नहीं चाहिए। आप और इन्वेस्टिगेट करेंगे वजह के लिए। ट्रीटमेंट्स बहुत सारे अवेलेबल हैं, ओरल टैबलेट्स होती हैं जो कि वंस अ वीक या वंस अ मंथ ली जाती हैं, वंस अ मंथ वाले को छोड़ दीजिए, वंस अ वीक इज पॉपुलर। यू कैन हैव इंजेक्शंस दैट आर गिवन डेली, सिक्स मंथली और एनुअली। बड़ा अजीब लगता है, एक इंजेक्शन ऐसा जो डेली लगाना पड़ता है, दूसरा ऑप्शन 6 महीने में एक बार लगाना पड़ता है, और तीसरा साल में एक बार लगाना पड़ता है। बट देर आर अ वेराइटी ऑफ ऑप्शन नाउ। You can reduce your risk of subsequent fractures by 70%, 65-70, even 80%. तो आगे के फ्रैक्चर रोकना बहुत जरूरी काम है हमारे लिए। जैसे अगर हमने स्टेंट लगवाया, हमारे हार्ट में कुछ प्रॉब्लम हुई, तो आगे का ब्लॉकेज भी तो रोकना है। ये थोड़ी ना कि स्टेंट हो गया तो खत्म हो गई बात। तो इसीलिए अगर वर्टिब्रल फ्रैक्चर आपका अब ठीक हो रहा है या जैसे भी मैनेज हो रहा है, साथ में वो दवाइयाँ लेनी चाहिए जो बहुत अवेलेबल हैं अब, जिससे कि आगे वर्टिब्रल फ्रैक्चर्स नहीं हो। डॉक्टर संगीता पाठक फ्रॉम मैक्स हॉस्पिटल सेंडिंग यू ग्रीटिंग्स। अरे हाँ, हाय संगीता, यस। अगर अगर किसी को ऑस्टियोपोरोसिस हो वो ब्लड डोनेट कर सकते हैं क्या? एवरीथिंग एल्स इज ओके, द हीमोग्लोबिन इज फाइन। एब्सोल्युटली दे कैन, एब्सोल्युटली। संगीता, यू कैन टेक आउट द ब्लड ऑफ दोज हु हैव ऑस्टियोपोरोसिस, आई हैव नो ऑब्जेक्शन एट ऑल। We'll give clearance to everybody. Sir, I am mindful of time. Just a couple of questions more. Nidhi Sindhwani ji pooch rahi hai, what is costochondritis, sir? Is that different from osteoporosis? Yeah. Dekhiye, osteoporosis mein inflammation nahi hota. Inflammation, it is not an inflammatory disease. It is a degenerative type of disease where dheere dheere haddiyan kamzor hoti hain. Costochondritis to yahan pe hota hai, jahan hamari ribs jo hai, jahan ribs ka haddi wala part aur cartilage wala part touch hota hai. वहां पे कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस, कॉन्ड्राइटिस मींस कार्टिलेज, कॉन्ड्रा, सो कॉन्ड्रो। एंड सो ये जो चेस्ट के बगल में, इधर सेंटर के बगल में, सेंटर के लेफ्ट या राइट में, दोनों तरफ यू कैन हैव कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस। इट इज एन इन्फ्लेमेटरी कंडीशन, कॉमन कंडीशन। यूजुअली ये ठीक हो जाता है ट्रीटमेंट से, थोड़ा इस पार्ट को वार्म रखना। आजकल हवा जैसे चलती है, ऐसे में लोगों को कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस पकड़ती है, तो इतना कोई स्ट्रेस वाली बात नहीं है, इसका ऑस्टियोपोरोसिस से कोई कनेक्शन। We have a lot of questions and I apologize, सब ले नहीं पाएंगे। कुछ एक questions हैं arthritis पे, रविंद्र जी ने पूछे हैं, maybe we will have a separate session। And बहुत सारे सवाल हैं from लक्ष्मी and from प्रज्ञान मिश्रा जी and पूनम जी, they are all about neuropathy and the number of questions that I see on neuropathy, certainly we will have a KK Medtalk show on neuropathy in the coming month or so। ये सब nerves से related सवाल हैं। Sir, some questions are related to the dosage of vitamin D and calcium. Yes, so yes, Priya Patel is a pharmacist from USA. She has logged in to listen to you. So good morning, Priya. And thanks for logging in so early in the morning. She says that USA mein routine hai ke patients take 1200 milligram of calcium and 2000 units of vitamin D every day. Is this enough, 2000 units a day? So, in fact, Priya, the recommendations, as you know, for the US are lower than that. 600, 800, depending on age group, etc. So recommendations for India are also lower than that. But what our studies and those of some others, colleagues have shown, that for Indians who have a low baseline vitamin D, who we do need vitamin D to the tune of about 2000, 1500 to 2000 IU per day. That is important. So I think 2000 is a very good figure. You cannot go wrong. You cannot go over in your dose. You cannot ever get vitamin D toxicity with 2000 units a day, and you will never become deficient. Now, 1200 milligram is not a common calcium sort of administration or requirement. I can't say requirement, but not a common dose that is administered to Indians. And if you have to do that, everyone has to be on calcium. But that's not the practice here. We are happy with, if someone has osteoporosis, reaching about 1 gram is good.
If someone is doing it for prevention and otherwise, 800 milligram or above is fine. There is no hard data to support the numbers that I'm giving you. This is just pragmatic suggestions by expert groups. But Priya, thanks for raising this. And you can counsel your patients to increase the vitamin D dose and also to consult an endocrinologist. Jaise Mridula ji ne kaha, ek fracture ho chuka, but phir Dr. Mittal ne kaha, 70 to 80% we can reduce the risk of the second fracture. And aise hi ek question Islam ji pooch rahe hain regarding his mother, unko severe osteoporosis hai. Agar hai Rajikul, to jaise sir ne bataya, we have different types of treatments. Do consult an endocrinologist. That is the specialty to reach out to. Sir, another follow-up question from Priya. Is 1200 milligram calcium safe for a postmenopausal woman? It would be considered safe. That's the global recommendation. I don't think it's unsafe. But for lack of studies in India and the fact that our average calcium intake last calculated in 2012 data is around 420 milligrams per day. So we have to be a little, it's too ambitious for us. That's why we stick to 1 gram, but 1200 is safe. Again, Priya, the simplest test, maybe a urine microscopy and look for calcium crystals. That would be something very economical and easily doable. Sir, one last question. Both, actually there are two questions, again, geriatric, pediatric, and both are coming from pediatricians. So Dr. Mudita Dhingra, she's a pediatric endocrinologist. She says, should we give calcium with native vitamin D or calcium with calcitriol to an elderly patient? That's a great question. I'm glad it was asked. I don't think we should use calcitriol unless specifically indicated. Calcitriol is a medication. It's a drug. It's not a nutrient, right? It's a hormone. It's a drug. So you should use calcium and native vitamin D, cholecalciferol, ergocalciferol. Calcitriol should be used like a medication. If used injudiciously, those may hypercalcemia, then the risk of renal stones and all those things goes up. So you should not use calcitriol as a preferred agent for anybody unless there is a kidney disease or hypoparathyroidism. There are specific indications, but not otherwise. And Dr. Pawar, sir, is a senior pediatrician. He states that from so many decades, we've been using Abdec drops, vitamin D drops in neonates, in newly born children. So is that a safe idea? And maybe Dr. Mudita is logged in with us. Perhaps she can help us also with her opinion on that. Yes, sure. But quite clearly, neonates require vitamin D supplementation. There is no confusion about that. People may go on arguing, but it's very clear that neonatal bone health in Indians is Indian children, newborns is not great. Our D levels are low, and using small doses of vitamin D in them should be a policy actually. And I have spoken about this recently on television, as you know, Sanjay, and we had the best pediatric and pediatric endocrinologists, and everyone said the same thing. The Indian Society for Pediatric and Adolescent Endocrinology also recommends. We should have supplementation. Milk mein vitamin D hota hai kya, sir? Milk mein naturally vitamin D diets mein zero hota hai. Zero. Lekin abhi kya hai ki bahut sare milk products mein, milk mein ab government ne allow kiya hai vitamin D dalna. To ab fortified vitamin D, fortified milk kaafi aane lag gaya hai. To aap check karein, jo aap doodh le rahe hain, usme ho sakta hai fortified ho. But if it's mother's milk, usme vitamin D nahi hoga. So you have to give. And Dr. Mudita, sir, is a pediatric endocrinologist from Kurukshetra, again, Haryana. Haryana is a very pro-milk kind of a state, isn't it, sir? Yes, it is. It's very good. I'm very happy. Yeah. So 400 units per day is what is recommended for a newly born child. And I think exactly the same thing Dr. Pawar also practices. I think that's great. He wants to do that. We've had a lot of questions, a lot of comments. I'd like to thank you, sir. Sir, bahut maza aaya. Aur ab actually hame pata chala ke sir aapko Dronacharya kyun kehte hain. Last week we had one of your colleagues, actually Max se, Dr. Sangeeta Pathak do baar aa chuki hain talk show pe. She is one of the very few people who has come twice in 2 months. And blood donation, thalassemia jaisa mushkil topic wo madam ne hamare liye asaan kiya. Last week hamare saath Shubhda Banot madam thi. जो डायबिटीज एजुकेटर हैं एंड उनका तो आई थिंक शुभदा का शायद रिकॉर्ड होगा फॉर रिसीविंग द मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस एंड कमेंट्स इन एनी ऑफ आवर टॉक शोज़. आई एम वेरी हैप्पी. वी लाइक टू शो यू
सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन, बट आई वुड लाइक टू गिव अ शेयर अ कमेंट सर, और ये हैदराबाद से है. वी आर ऑल प्रेइंग टू गॉड दैट सर सून यू विल गेट द पद्म विभूषण. ये एक इंडियन प्रोफेशनल का ड्रीम है आपके लिए. एंड सर अ कमेंट आपके लिए सर, कीप स्माइलिंग, आपकी स्माइलिंग इज सुपर. और एक और सवाल भी है करेगा का मेरा भी एक्चुअली सर, जवानी का राज बता दो. वो पब्लिकली नहीं बता सकते यार, वो अलग से. तो इसलिए वो छुपाने के लिए रितु आपको सर्टिफिकेट एप्लीकेशन दिखाती है, फिर आप बता देना सर हमें. थैंक यू Wonderful. It's been great being with you, sir. बहुत मजा आया. आप सबको कहना चाहूंगा कि मैंने अपनी एंडोक्रिनोलॉजी की पढ़ाई मतलब एग्जाम्स मैंने खत्म किए 1999 में, और डॉक्टर मित्तल सर मेरे एग्जामिनर थे. और गलतियां तो मैंने खूब बखूब की होंगी, पर सर ने मुझे पास कर दिया. अब 21-22 साल हो गए इस बात को, अभी भी हम पढ़ाई कर रहे हैं, और अभी भी इतने सालों बाद भी मैं सर से सीख रहा हूँ. एंड डॉक्टर Dr. Sanjay Joshi add करते हैं, you should get an academic Dronacharya award also. And I agree with you fully, Sanjay. Actually, we should create something like that. So, आप सबको बहुत-बहुत शुक्रिया लॉगिन करने का. Dr. Mithal sir, thank you very much. Dr. KK Medtalks होता है आपके साथ linked होता है every day at 7 PM और मैं आपके साथ होता हूँ हर सोमवार और हर जुमेरात. And next Thursday, like I said, we'll be speaking with Dr. Chitra Selvan and we'll be talking about how to communicate with your doctor. Something important. डॉक्टर और पेशेंट के बीच में दूरी, तनाव, ये भी चीजें अननेसेसरली बढ़ती जा रही हैं. कोई रीजन नहीं है, कोई वजह नहीं है, अननेसेसरली. दोनों तरफ एक राइट भी है, हक है, पर दोनों तरफ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, जिम्मेवारी है. लेट अस टॉक अबाउट दैट ऑन द 21st एंड सी हम अपने राइट्स को कैसे हम अचीव करें और हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज कैसे निभाएं, हम कॉम्युनिकेट आपस में कैसे करें, सो दैट वी कैन बिल्ड अ हेल्दियर, अ हैप्पियर नेशन फॉर ऑल ऑफ अस. Thank you, everybody. Thank you, Dr. Mithal, sir, and Jai Hind.